नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश जैसा आपका मेरे चैनल में स्वागत करता हूं। आज हम बनाने वाले हैं ओरिगामी पेपर बर्ड, जैसे कि आपने इंट्रो में देखा होगा। ठीक है, जैसे देख रहे हैं कि लास्ट टाइम से मैं अपना 3D ग्रीटिंग कार्ड्स का ही वीडियो बनाता हूं, जैसे कि आपको बेसिक्स से पूरा एकदम एक्सपर्ट तक बताऊंगा मैं वीडियो, और भी आपके लिए वीडियो ऐसे ही अच्छे वीडियोस लाते रहूँगा। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, अभी आज हम बनाने वाले जैसे कि ओरिगामी पेपर बर्ड। आपको नॉर्मल हमें ओरिगामी पेपर्स की ज़रूरत होगी, जैसे कि आपको कोई भी नॉर्मल स्टेशनरी पे मिल जाएगा। अगर ये आप ये नहीं लेते हैं तो आप क्राफ्ट पेपर यूज़ कर सकते हैं, चार्ट पेपर यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मल आपको 15x15 ले लेना है। ठीक है, यहाँ पर वैराइटीज़ ऑफ कलर्स मिल जाते हैं, 20 रुपीज़ के 20 शीट्स मिल जाते हैं। ठीक है, अभी मैं कोई भी यहाँ पर कलर ले लिया हूँ तो मैं बताऊंगा A to Z डिटेल में बताऊंगा। अगर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, और वीडियो एंड तक दिखिए। अगर आपको अच्छा लगता है लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा शेयर कीजिए। ठीक है, तो अभी स्टार्ट करते हैं। चलिए, हमें स्टेप्स को जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा आप फॉलो कीजिए, उसके अकॉर्डिंग आप भी बनाइए और ज़रूर मुझे फीडबैक बताइए आपको कैसा लगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं। आपको सिंपली क्या करना है, पेपर को लेना है, ऐसा फोल्ड करना है। जैसा जैसा स्टेप्स बताता हूँ आप उससे फॉलो कीजिए, आप भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। ये छोटे भी बना सकते हैं, बड़े भी बना सकते हैं, बच्चे लोग को क्राफ्ट में यूज़ हो सकता है।